ਨੀ ਰਾਤ ਭਾਗ ਸੌਣ ਲੱਗਾ ਉਹ ਭਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਰ ਪੱਖਾ ਤੇਜ਼ ਕਰ ਗਰਮੀ ਇੰਨੀ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਉਹਨੇ ਪਾਲੀ ਉਹ ਇਹੋ ਜੈਕਟ ਪਾਲੀ ਯਾਰ ਨਾ ਨੂੰ ਕਿ ਆ ਕਦੇ ਮਸਾ ਚੈਨ ਆਵੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਯਾਰ ਨਾ ਕਿਆ ਤੇਰੀ ਮਾਤਾ ਹੁਣੇ ਫੋਨ ਆਇਆ ਵੀ ਪੰਜਵਾਂ ਦਿਨ ਚੜ ਗਿਆ ਇਹਨੇ ਨਹਾਤਾ ਨੀ ਹੈਗਾ ਤੈਨੂੰ ਕਹੋ ਇਹਨੂੰ ਉਹ ਬੱਲੇ ਨੀ ਰਹੀ ਮਠਪਾ ਮਾਮਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਡਾ ਕੱਕਰ ਚੜਿਆ ਤੈਨੂੰ ਲੜਪੇ ਲੜਪੇ ਲੱਲਾ ਦੱਬਦੇ ਵੀ ਸਭ ਭੈਣ ਬੱਤੀਆਂ ਬੁੱਤੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਬੰਦ ਉਹ ਆ ਗਈ ਆ ਗਈ ਆ ਗਈ ਚੰਗਾ ਦੱਬਿਆ ਹੀ ਉਹ ਸੋਚ ਹੀ ਨਾ ਪਛੜਿਆ ਕੋਈ ਗੋਪੀ ਨੀ ਬੱਤੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਰੀ ਗੋਪੀ ਬੱਤੀ ਬੰਦ ਬਹੁ ਸਾਰੀਆਂ ਕਰਤੀਆਂ ਬੰਦ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਨੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਗੋਪੀ ਨਾ ਏਦਾਂ ਕਰਿਆ ਕਰ ਚੱਲ ਬਹਿ ਬਹਿ ਆ ਕਿੰਨੀਆਂ ਟੋਪੀਆਂ ਪਈਆਂ ਕਦਾ ਹੀ ਟੋਪੀਆਂ ਤੇ ਲਗਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਟੋਪੀਆਂ ਤੇ ਲਗਾ ਬਣੀ ਰੰਗ ਸੰਤਰੀ ਉਹ ਭਾਜੀ ਪਤਾ ਕਿੰਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਦੀਪੂ ਯਾਰ ਸਨੋਹ ਬੜੀ ਪੈਣੀ ਬੂਟ ਗਿੱਲੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇੱਕ ਜੋੜਾ ਮੈਂ ਹੋਰ ਲਿਆਂਦਾ ਨਾ ਗੁਪਵੀਰ ਮੈਂ ਗੋਡੇ ਤੇਰੇ ਟੱਕੇ ਹੀ ਦੌੜ ਜਾਈਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਮੈਂ ਵੀਰ ਨੂੰ ਠੰਡ ਕਸ਼ਮੀਰ ਪਹੁੰਚ ਬਰਫ਼ ਮਿਲੂਗੀ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਕੱਖ ਨੀ ਹੁਣ ਬਾਰਾਂ ਮੁੱਲੇ ਵੇਖੋ ਕੀ ਮਿਲਦਾ ਬਾਰਾਂ ਮੁੱਲੇ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਘਰ ਹੀ ਜਾਣਾ ਵਾ ਝੂਠੀ ਗੱਲ ਆ ਤੁਸੀਂ ਪਾਰਕ ਦਾ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਤੇ ਇੱਕ ਝੀਲ ਦਾ ਉਹਦਾ ਕਿਹਾ ਝੀਲ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਝੀਲ ਦੇ ਯਾਰ ਵੇਖੀ ਮੈਂ ਰੀਲ ਬਣਾਉਣੀ ਇੱਕ ਗੁਆਂਢੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਬਰਫ ਨੀ ਸੀ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਫਿਰ ਉਧਰ ਹੀ ਚੱਲਾਂਗੇ ਆ ਫਿਰ ਨਾ ਘੁੰਮਾਂਗੇ ਕਿੱਧਰ ਗੋਪੀ ਕਿੱਦਾਂ ਕੋਟ ਪਾ ਕੇ ਸੁੱਤਾ ਵੇ ਸਹੀ ਪਤਾ ਨੀ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਅੰਨੀ ਆ ਵੀ ਸਹੀ ਹੋਏ ਲੋਅਰ ਪਿੱਛੇ ਦੇਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬੂਟ ਪਾੜਿਆ ਬਰਫ਼ ਤੇ ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਸਨੋਹ ਬੜੀ ਚਲੋ ਲਾਓ ਲੁੱਡੋ ਯਾਰ ਲੁੱਡੋ ਲਾਓ ਫਿਰ ਵੀਰੇ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਚ ਆ ਕੇ ਗਲਤੀ ਕਰ ਲਈ ਲੁੱਡੋ ਲਾ ਤੀ ਆਪਾਂ ਗੇਮ ਖਾਪੜ ਖੜੀ ਵੀ ਕਦਾ ਭਰਿਆ ਵੇ ਦੁਕਾਨਾ ਜਿੰਦਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਰਹਿ ਗਏ ਗੋਪੀ ਤੇ ਭਾਜੀ ਹੁਣੀ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਸੰਦੀਪ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿਵੇਂ ਫਸੀ ਪਈ ਪੂਰੀ ਓਏ ਭਾਜੀ ਬਣ ਗਈ ਆਇਆ ਆਪੜੇੜੀ ਆਪੜੇੜੀ ਗਿਆ ਇੱਕ ਲੈ ਗਈ ਇੱਕ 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 ਵੇਲਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਵੇਲਾ ਇੱਧਰ ਦੀਦੀ ਹੋਣੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਬਣ ਗਏ ਦੋਨੋਂ ਜਾਣੇ ਹਾਂ ਚਲੋ ਚਲੋ ਇੱਧਰ ਵੀਰ ਹੋਣੀ ਰੈਡੀ ਹੋ ਰਹੀ ਗੁੱਪੀ ਵੀਰ ਤੇ ਭਾਜੀ ਹੋਣੀ ਇਹ ਬਣ ਲਾ ਇਹੋ ਬਣ ਲਾ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਵਿਆਹਣ ਚੱਲੇ ਲਾਲ ਲਾਲ ਬੰਨਣ ਡਿਆ ਪਰਨਾ ਕੋ ਬੰਨ ਲਾਗਾ ਪਰਨਾ ਬੰਨ ਲਾ ਫੇ ਵਿਆਹਣ ਚੱਲੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨੂੰ ਉੱਚਾ ਓਏ ਬਰਫ਼ ਜੇ ਧੱਕਾ ਦੇ ਟੇਪਣ ਓਏ ਆ ਮਾਲੀ ਕੈ ਵੀ ਪਾਲ ਗਈ ਆ ਆ ਚੱਲ ਚੱਲੂਗਾ ਕੈ ਪਾਲੀ ਦਵੇਂ ਜਣੇ ਬਾਤ ਤੋਂ ਬੜੀ ਲੱਗੀ ਕੋ ਕੀ ਜਾਣੀ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਚਦਾਈ ਹੋਏ ਐ ਓਏ
ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਯਾਰ ਪਰਨਾ ਮੱਧ ਗਿਆ ਲਾ ਦੇ ਕੀ ਯਾਰ ਉੱਤੋਂ ਕੋਟੀਆਂ ਪਾਉਣੀਆਂ ਪੱਗ ਕਿੱਧਰ ਬੰਨਣ ਕਾ ਪਰਨਾ ਬੰਨ ਇਹ ਟਾਕਾ ਲੱਗਾ ਲੱਗਣ ਲਾਲ ਬੰਨਣ ਡਿਆ ਚਲੀ ਜੇ ਤੇਰੇ ਠਾਕਾ ਕੇ ਗੋਪੀ ਲੱਗੂ चलो कोई जाना कराओ रिश्ता रिश्ता भी श्रीनगर आए क्या हूं नहीं सच गुआढ़ियों कह दी जिन्होंने बर्फ नहीं तेन दी कि लिया जोगी पालक लफावे सही गल गोपी साढ़े तो हो गया या फोन गुम लभदा फिर आ पिया जा घुगू लभ गया जी कुछड़ कुड़ी तो सारा ढंडोरा बहुता नहीं तो थोड़ा थोड़ा नहीं तू मेकअप करके अपनी उम्र छिपानी है दीदी उधर भी दूर तू मेकअप तेल लाउंडा तेल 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 लाया गोपी फिर पुटा बूटा तेल लाउन डे कशा फिर बूटा कशा अपना अपना अंतर लाया तू हूँ आपको अपना बैग जरा चक के गड्डी में रखोंगे रेडी सारे जने हो गए चलो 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 निकलो बाहर चलो हूँ सारे जने ने बैग अपने फड़ लिया रूम करता हूँ खाली आप इतों मत्था टेक के प्रशादा छकेंगे छक के फिर आप सत श्रीकाल वेलकम की हाल चाल ठीक ठाक हो सारे जने तो अज आप चले हैं नवी लोकेशन तो तुम जाके लोकेशन दिखावे कितने चले मेरे गुलमार्ग चले हाँ तो चलो उत्थे जाके मिलते पहले समान रख लीए यार गड्डी के एक बार रिव्यू चेक करो बूटा ती क्या ही बात है आ कंबल वेला छड आया जी कंबल तू वीर चुकया ही तेन लिया चाहिए है कंबल इन्हें लिया ना तो चुक भी इन्हू खड़ना चाहिए सुते छड़ा तेरे वट के तेरे मैं कंबल आडे रहना तो पैन ही गाला नेड़े ही लै आना फिर वापस आनो आप पहुँच चुके हैं गड्डी के नेड़े हम डिग्गी समान रखेंगे समान तो फिर सुख नाल बड़ा हो गया एक बैग दो तीन चार तो बाकी थोड़ा समान पिया है गोपी का भी पंजवा बैग इधर छक रहे हैं चाह भाजी होना तो चौथा फेरा हो गया मठिया वाल हाँ वीर ने भी बाबा खिंचया कम हम जो गया ना हम अगला छत्र फेरना ही इन्होंने छे सत्त फेरे गया ना कि आ इधर दिया बसा आ तुम देख सकते इधर की बस वेखो छोटी जी है बिलकुल आप पहुंच चुके हैं दल लेख तुम चेक करो भी आ क्या लोकेशन है क्या ही बात है चेक करो तुम गोपी कहता बूट ला के जाने मैं वो चूंडिया भी दस गाड़िया भी लीक है जिस पानी आना बेड़िया आ दे बेड़िया लगिया सारिया यार देखो और छत भी पाइया इन्होंने बहुत वधिया काम चलो चलते हैं लेने हूटा ये आ क्या है भाई जंजारे आए भाई जंजारे आए भाई जंजारे चलो चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ लेना बूटा आओ एक डी सोनी हो डरना नहीं है भाजी अपने आप चली जानी क्या बात है लो जी असि हो गए सवार साह सुके
लो जी इधर वेलो बच्चे सारा समान मिलता है बोट चल रही सारा समान मिलता नाल ही पकड़ सकते हैं ये पकड़ सकते हैं इसमें मच्छी कने बंद हो जनवरी दिसंबर जनवरी बर्फ जम जाती है मुड़के छोटे बच्चे जेडे खेडते फुटबॉल वगैरा खेडते अंदर आ देखो कमरे बने हुए कमरे बने बंद करो इन बोला Oh my God. ऐसे ऐसे पूरा बंद हो जाएगा ऐसे पूरा पूरा बंद हो जाता है तोड़ना देखो देखो मुड़ के पले पे है वाला आइटम नहीं है भैया लकड़ी सोनी चीज बनी है ड्राई फ्रूट बहुत सोनिया बनी है थोड़ी ये देख भाई तलाओ पीस स्कूल ट्यूशन मास्टर मार्केट कहीं भी जाना होता है नाव से आना जाना पड़ता है क्योंकि यहाँ पे रोड और पुल का कोई कनेक्शन नहीं है okay, okay. तो आप देखोगे यहाँ पे लेक के अंदर बच्चे बूढ़े जवान औरत लड़ी सब नाव चलाते हुए okay, okay. यहाँ पे एक ही व्यवस्था है वो हो गया डल झील okay, बोट okay. के अंदर आना जाना ठीक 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 सारे लोग वेलो जिन्हें भी रहते बोट राही जाते हैं स्कूले बच्चे ने पढ़ जाना बोट राही जाना वो बोट कड़ी वड्डी यार केड़ी वड्डी दा पानी का बिजली का बस थोड़ा दूर है छठी सरदार की रिस्पेक्ट करते हैं इधर और ये रहने वाले भी है ना सरदार इधर बहुत हाँ। जो अपने यहाँ के बादशाह कश्मीरी बोलते हैं हाँ। यहाँ पे सरदारों को हर टाइम हम यहाँ पे रेस्पेक्ट करते हैं सही क्योंकि लॉकडाउन के टाइम पे जहाँ पे कश्मीरियों को मदद किया ना बाहर हाँ। उसकी वजह से ज्यादा रेस्पेक्ट इनको करते हैं हाँ, सरदार की भी इनका रेस्पेक्ट था पहले से मतलब 30 साल पहले या 40 साल पहले की बात है उस टाइम पे भी रेस्पेक्ट इनको बहुत था फिर जो नया जनरेशन हमारे जो जनरेशन जब से लॉकडाउन हुआ तो लॉकडाउन में कश्मीरियों को बहुत मदद किया सरदारों ने बाहर चंडीगढ़ में दिल्ली में गुरुद्वारा में अब जगह उन्होंने जगह दे दी उससे उनको ज्यादा रेस्पेक्ट करते हैं उनको ज्यादा रेस्पेक्ट तो साढ़े गुरुआं दी भी रिस्पेक्ट करते जिदा तुसी कह रहे थे छठी पातशाही किला जो दिख रहा है हाँ किला किधर गया ओ, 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 किला हाँ किला इधर कहते गुरुद्वारा साहिब पहाड़ी किलोमीटर
तीन किलोमीटर है जहाँ से लगता बहुत दूर है। फिर मजा आ रहा रंग उड़े पर नहीं वधिया मजा आता कोई गलत नहीं एडी दिक्कत नहीं है ना बाजी ना पुआली कितने फिर गप्पी कितना नहीं आ रहे फोटो करवाओगे एक दो नाले मेरे इंस्टाग्राम आई डी आ रही जाके जरूर फॉलो करो नाले फोटो देखो नाले रील देखो टोपी पा भला पा टोपी ऐदा मतलब फोटो जड़िया करवा सकते हैं देखो चीज कड़ी घट वाह जी बड़ी जबरदस्त है भाई हो गए वाह जी देखो कितनी जबरदस्त है देखो देखो कितनी जबरदस्त चीज है देखो ओ ले ले गए इसको तू किधर घूम रहा कल्ला किधर घूम रहा इतने फोटो खिंचते हैं गोपियां खिंचियां बड़ी सोहनिया है कि वे बोट इधर कने ही गोपी आ खाली जा रही है जे कस्टमर नहीं मिले कोई गाहक नहीं मिले आप पहुंच के अपनी बोट के कोल हूँ आप फिर बैठा गे अपनी बेड़ी जी चल गई हूँ आप जा रहे हैं देखो वीर हूँ हूँ आप बोटिंग कर रहे ने भाभी ते वीर वधिया लगता पिया बोटिंग करके देखो किन्ना वधिया बहुत सोहने लग रहे ने भाभी ते वीर जी देखो हम संदीप भाभी चला रहे ने बोट भाभी किदा का लगा थोन अच्छा पर वधिया लगता पिया ना जब तक है जहाँ लम्हा अपना पंता सारा फिल्म इधर ही हो गया जो भी नेशनल वाटर स्पोर्ट्स गेम्स वगैरह स्विमिंग रेस बोटिंग रेस शिकारा रेस काया के रेस वो सारा इसी जगह पे होता है सबसे लंबा और सबसे चौड़ा लेक फिश भी मछलियां नहीं नहीं बह जा बह कंडे दे बह जा तू कोई नहीं नहीं बह दे नो कंडे दे बह जा बह कंडे आखरी गड्डी है लूडो गेम लाओ नहीं ले ले लूडो बड़ा मजा आना नहीं नहीं लूडो वे अपने देखने जाना ओए लूडो लाइए से लाइव एंजॉय द फंक्शन बड़े शोरूम वाले को सप्लाई करते है ठीक ठीक पहले टूरिस्ट नहीं आते थे डरते थे हालत खराब होने की वजह से अभी टूरिस्ट आना स्टार्ट हो गया तब से उन्होंने पानी के अंदर खुद का ही मार्केट खोला जहाँ पे इनको जीएसटी और टैक्स वगैरह नहीं देना पड़ता है ठीक ठीक अगर यहाँ पे आप शॉल देखोगे यहाँ पे 150 रुपए से शॉल मिलेगा आपको अच्छा रोड के ऊपर 300-400 रुपए का शॉल मिलेगा ठीक है ये गांव वाले का मार्केट आएगा आगे में ओके ओके हाँ मार्केट है वही मार्केट इटली में की इटली के अंदर वेनिस शहर है अच्छा पानी झील के अंदर उन्होंने मार्केट बनाया है ठीक ठीक और थाईलैंड के अंदर बनाया गया है ठीक है वो यहाँ पे भी जहाँ पे भी है मार्केट बनी हुई इधर देखो मछली पकड़ रहे हैं अच्छा मछलियाँ पकड़ रहे हैं भाई मार्केट परली साइड हो गए लो जी इधर आ गई है मार्केट हुन मशीन वाली भी है बेड़िया पानी च बाजार देखो आ सारी मार्केट आ कपड़े इधर सारी मार्केट ही इधर आ देखो सारा समान पानी दे विच मिलदा है इधर चलो भाई बस ला कर दे इधर आ चाह कॉफी सारा कुछ मिलदा है इधर
ਆ ਦੇਖੋ ਪਰਸ ਵਗੈਰਾ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਕੋਟੀਆਂ ਜੈਕਟਾਂ ਸ਼ੋਲ ਕਿਆ ਹੀ ਬਾਤ ਹੈ ਆ ਦੇਖੋ ਕੱਪੜੇ ਵਗੈਰਾ ਇਧਰ ਸਾਰੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆ ਮਾਰਕੀਟ ਸਾਰੀ छोटे छोटे नाव में मंडी जैसा लगता है फिर दुकानदार लोग आके यहाँ पे खरीद के वहाँ पे बेचते है हाँ सारी जैसे कि आपको यहाँ 250 से 300 रुपए एक ग्राम आपको प्योर मिलेगा वैसे ही आपको बादाम अखरोट है कपड़े लेडीज ये जो राइट साइड में घर देखा ना मकान हाँ यही गांव वाले लोग रहते हैं अच्छा इधर इनके पास रहते हैं मार्च से नवंबर तक खेती बाड़ी यही सब्जी के साथ अच्छा ये हो खेती बाड़ी करते इधर पानी में यहाँ ये है ना जमीन इसके ऊपर खेती बाड़ी करते जब बर्फ पड़ेगा ना खेती बाड़ी नहीं हो जाएगा बर्फ से दब जाएगा पूरा बर्फ ही बर्फ फिर ये लोग कढ़ाई का काम करेगा ऐसे ही वाला अच्छा अच्छा शॉल बनाएगा सूट साड़ी फिर देगा दुकानदारों को खुद के खुद को भी भेजेगा और दुकानदारों को भी इसी लकड़ी का हाउस बोट बनता है जो हाउस बोट आपने देखा ना जहाँ पे वो घर जैसे होटल जैसे बने हुए हाउस बोट जो भी वो 70 साल 80 साल पुराना है अच्छा अच्छा बोट जड़ी 20 साल पुरानी ये बोट हमारा 20 साल पुराना है क्योंकि ये जो लकड़ी है जल्दी खराब नहीं होता है पानी में अच्छा ये अखरोट की लकड़ी होती है ये होता है देवदार की लकड़ी देवदार की अखरोट का होता है नकाशी का काम ये देवदार की लकड़ी है पानी के अंदर खराब नहीं होता है अच्छा अच्छा ये लाइफ टाइम चलता है ये जो हाउस बोट देखा है 70 साल 80 साल पुराना है ओके ओके ये मतलब ये लकड़ी जल्दी खराब पानी से बाहर निकालेगा तो खराब हो जाएगा अच्छा पानी में रखेगा तो ठीक है ठीक है गलीचे जड़े इन हथा वीर गलीचे हथा ना बने हुए भाई आप एक दिन में मान लो दें अभी ऑफ सीजन है अभी एक होता है या कभी कभी दो होता है ठीक है वैसे तो दिन में एक ही लगता है ठीक ठीक है दिन में हम हमारे स्टैंड में 30 से 40 बोट है सबको नंबर आना मांगता है हाँ अभी ऑफ सीजन है अभी एक ही लगता है जून जुलाई में जब यहाँ सीजन रहता है तब 3-4 जितना मतलब बाजू में ताकत है उतना मार सकते हैं ठीक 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 है मतलब मामा थक दिया नहीं यार ताड़ियाँ थक जाता है और क्या नहीं फिर भी थोड़ा आदत भी पाना होगी थोड़ी भी हो गया मगर थक भी जाते हैं मतलब लास्ट मतलब किन्ने किन्ने फेरे नहीं ला सकते लास्ट हद तो हद ज्यादा से ज्यादा हमने दिन में 5 मारे जम्मू कश्मीर सब नालों जेडी सब नो सोहनी ते देखने वाली चीज है डल जिले मेन हाँ और उसके बाद यहाँ पे मुगल गार्डन है मुगल गार्डन वो ये पास में ये निषाद है शालीमोर है चश्माशाही है निषाद गार्डन है शालीमोर गार्डन परी महल है ये सब पास पास में लगभग 12-13-14 किलोमीटर के अंदर अंदर है सारा ओके ओके तो और उसमें मंदिर आता है और छठी पाशा भी अगर जाएगा आप फिर ये सा झील के किनारे किनारे एक साइड से जाके दूसरे साइड से राउंड होके दरगाह हजरत बल होके आप आराम से आ सकते हैं ठीक है भाई मैं कभी वैसे ही गाली कर लेंगे जिदा मतलब कई बार बेड़ी जिदा मतलब छोटी मोटी खराब है किसी पलट जाए तो मतलब इधर मदद करना होती है उस टाइम लोग कढ़ने वास्ते पलट पलट बोट पलटता है हाँ। नहीं ये कभी नहीं पलटा आज तक ये आज तक मतलब जब तक मैंने जब से मैंने बोट चलाया बचपन से अभी तक आज तक कभी पलटा ही नहीं अच्छा अच्छा अगर इसमें पलटने का खतरा होता है फिर लाइफ जैकेट साथ देना पड़ता है इसको ओके ओके इसमें ज्यादा खतरा रहता है जब हवा चलता है तूफान होता है उस टाइम मतलब खतरा होता है पलटने का मगर हम लोग क्या करते हैं जब हवा उठता है उस टाइम नहीं निकलते अच्छा अच्छा ठीक है कस्टमर को भी नहीं लेके जाता और खुद को भी रिस्क नहीं है ओके ओके अगर हम मतलब उस टाइम ले लेके खाली छत है ना ये छत हाँ ये कम से कम बनता है 20-25 हज़ार में अभी अच्छा अच्छा इसका लकड़ी बनता ही नहीं अभी अच्छा अच्छा तो फिर दूसरी बात रिस्क होता है कस्टमर अगर पानी में गया तो प्रॉब्लम हो जाएगा हाँ इधर तो मतलब कहना प्रॉब्लम सारे नु आ जानी है प्रॉब्लम सारे को आ जाए क्योंकि न्यूज पे न्यूज जो है ना वो बहुत ज्यादा वायरल हो जाएगा वैसे आज तक तो हुआ ही नहीं अच्छा बट तूफान या हवा होता है उस टाइम में रिस्क होता है पर बट हम उसमें नहीं निकलते ठीक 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 फिर तो बहुत अच्छी बात है यार
भी ठंडी के कारण यहाँ नहीं जाते जाते ते रात में 7-8 बजे तक मुड़ के उसके बाद बोट नहीं चलाते आप। उसके बाद बोट नहीं, ठंडी है अभी, जून जुलाई में आएगा 12-1 बजे तक तो चल सकती है। अच्छा अच्छा अच्छा, तो बर्फ जड़ी कितने बजे तक पानी शुरू होई थी माड़ी माड़ी? यहाँ बर्फ अगला महीने से गिरेगा, नवंबर से। अच्छा, नवंबर से, नवंबर से दिसंबर, 21 दिसंबर से डल झील जमना स्टार्ट हो जाएगा। 21 दिसंबर से यहाँ पे टेम्परेचर माइनस में चला जाता है। ओके ओके, उसको हम कश्मीरी में बोलते हैं चलई कलान। चलई, चलई कलान। ओके ओके, हाँ देख लो किराने दी दुकान, घर बने हुए पानी दे बेची गया, वेख लो सारे सारा रहा। मैं कहना नगा के हम पड़दे का जिता है, पड़दे गाड़ी करने तो पेंड ही है अभी भाई हूँ दसिया। भाजी ने कहना 3 साल हो गए मैंने इतने घूमते है, तो रोड भाई इन कुछ नहीं पता, तेरे सामने कभी कुछ कहना कभी कुछ पूछ डे। 3 साल तेन तेन पार्क का नाम नहीं पता भाई, तेन हूं पूछे ना बस चेता भूल जाता तेन। बर्फ यार केड़े एरिया पैनी हुण पैंडी गुलमर्ग पऊगी टॉप परसों गिरा बस ठीक होनी है तन्नू जी कहदा ओ कैंडे टॉप ते आ ओए ओ हो या पहले 12 मुल्ला फेरी होते जावांगे कल होर वाह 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 उतर वाह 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 लड़पे। हां जी जी, आपा पहुंच चुके हैं इथे जिथों आपा गए सके, ए सारीयां बोट लगियां होईयां ने। ध्यान नाल ध्यान नाल आ जा, आ जा चल, आ जा आ जा। चलो ठीक है जी, ओके चलो चलिए हमने करना है जी। अज का व्लॉग तुम्हें वधिया लगा, प्लीज चैनल सबसक्राइब लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दियो। बाय बाय।